है कि ये जो है वो पीछे लिया जाएगा ट्वीट किया उन्होंने अभी हम नाना पटोले ने उद्धव ठाकरे और शरद पवार जी से बात करने के लिए मैंने बोला है क्योंकि कोर्ट को हम सब लोग मानते हैं कोर्ट के आदेश को मानना है लेकिन इसमें सबसे ज्यादा रोष जनता में है वो कैसे प्रकट करेगा इसके बारे में हम लोग भी बातचीत करके अभी निर्णय लेगा वो जी नागपुर में इसे कार्यक्रम लेके जाएंगे। थाना में कांग्रेस अध्यक्ष नैनो पटोले हैं और अहमदनगर में सी एल पी लीडर है बॉम्बे में है ये सारे लोगों को हम लोग अभी थश में हैं का आदेश अभी तीन बजे हुआ है So, तो इसके ऊपर क्या करना है विचार चल रहे हैं एक घंटे के अंदर आपको बता मतलब डिसीजन अभी होने का है है हाँ नरेंद्र पटोले को मैंने बोला शरद पवार जी और उद्धव ठाकरे से बात करके इसको क्योंकि अभी अभी हम लोग फ्लाइट में था तभी मॉल पड़ा ये सो फाइनल डिसीजन तीनों से बात करके अभी आपको बताएगी कोर्टाचे निर्देश आम्ही आणि कोर्टाचा आदेश आम्ही सन्मानच करतो महाराष्ट्रामध्ये ज्या पद्धतीनं कायदा सुव्यवस्थेचे धनवाडी निघाले कायदा सुव्यवस्था राहिलेला बसते आत्ता दोन तासापूर्वी नागभेड बस चालकामध्ये एका मतिमंड मुलीवर चार, चार तरुणांनी बलात्कार केला आता शिवानी तिकडे पोहोचते आता दोन तासापूर्वी नागबीड शहरामधील बस स्थानकावर बलात्कार झाला मतिमंद मुली राज्यात सुरक्षित तरुणी सुरक्षित बालिका सुरक्षित पण आम्ही या जनतेचा आक्रोश जो आहे तो त्या माध्यमातून त्याला साथ देणं किंवा जनतेच्या आक्रोशाला पुढे न्याय मिळावा त्यांच्या मागणीला यश मिळावं म्हणून उद्याचा बंद होता म्हणून कोर्टाचे निर्देश मान्य आहे या संदर्भात माननीय पवारसाहेबांशी आहे आणि जो निर्णय होईल एक तासाभरामध्ये होईल तो निर्णय उद्याच्या बाबत आम्ही सगळ्या माध्यमांना सांगू आणि तीनही पक्ष मिळून एक सामूहिक जो निर्णय घ्यायचा आहे

पार्टी में उसमें शामिल नहीं होना चाहिए नहीं नहीं, नहीं, नहीं कोर्ट के आदेश का हम हमेशा सम्मान ही करते के आदेश के विरुद्ध जाने का सवाल नहीं, नहीं।, नहीं और हर सवाल वो कोर्ट ने भी जो आदेश दिया है उसके बारे में जो ट्वीट हमारे पवार साहब ने किया है उसको लेकर प्रदेशाध्यक्ष उद्धव जी ठाकरे से और हमारे पवार साहब से बातचीत कर रहे और एक घंटे के अंदर में तीनों पार्टी मिलकर जो निर्णय होगा वो आपको बताएंगे